हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम इस छोटे से वीडियो में बात करेंगे कि ट्रांसमिशन लाइन में हमिंग साउंड की आवाज़ क्यों आती है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलते हैं दोस्तों, हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जब कभी भी हम ट्रांसमिशन लाइन के पास से गुजरते हैं, जैसे कि उसके जस्ट नीचे आए तो हमें कुछ आवाज़ सुनने को मिलती है, जिसे हम हमिंग साउंड कहते हैं। आप लोगों को यह ध्यान में रखना है कि कई जगहों पर इसे हमिंग की जगह हिंसिंग साउंड भी बोला जाता है। तो दोनों शब्दों का मतलब भी एक ही है और दोनों साउंड के आने का कारण भी एक ही है। तो चलिए दोस्तों, हम जान लेते हैं कि हमिंग साउंड आने के पीछे का क्या कारण है। ट्रांसमिशन लाइन में हमिंग साउंड कोरोना इफेक्ट के कारण आता है। अब कुछ लोग कहते हैं दोस्तों कि कोरोना इफेक्ट के कारण ट्रांसमिशन लाइन के चारों तरफ बैगनी रंग की लाइट देखने को मिलती है। तो दोस्तों, कोरोना इफेक्ट के कारण केवल बैगनी रंग की लाइट ही नहीं बल्कि ये 3 प्रभाव देखने को मिलते हैं, जिसमें से हमारा पहला है वायलेट ग्लो, दूसरा हिंसिंग साउंड और तीसरा ओजोन। तो आगे से आपको हमेशा ये 3 पॉइंट ध्यान में रखना है दोस्तों, जो कि कोरोना इफेक्ट के कारण प्रोड्यूस होते हैं। ट्रांसमिशन लाइन से हवाई वोल्टेज भी पास होता है और ट्रांसमिशन लाइन को स्टील टावर की मदद से हवा में लटकाया जाता है। हम सभी को यह लगता है कि हवा के अंदर करंट फ्लो नहीं होता है, लेकिन दोस्तों यह बिल्कुल भी सही नहीं है। एयर पूरी तरीके से शुद्ध इंसुलेट नहीं होता है, मतलब कि हवा में भी करंट फ्लो हो सकता है। हवा में से करंट फ्लो होने या एयर के आयोनाइज होने को ही हम कोरोना इफेक्ट कहते हैं। अब आप लोग के मन में यह सवाल चल रहा होगा दोस्तों कि आखिर में ऐसी स्थिति कब उत्पन्न होती है जब हवा में ही करंट फ्लो होने लगता है। तो इसको पता करने के लिए हमें हवा में डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का पता होना चाहिए। डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का मतलब है कि हमारी हवा कितने वोल्टेज तक नॉर्मल रहेगी, यानी कि आयोनाइज नहीं होगी। तो अब काफी सारे लोग बोलेंगे कि आयोनाइज क्या होता है। तो चलिए एक बार आयोनाइज का मतलब समझ लेते हैं, फिर आगे हम कोरोना इफेक्ट को अच्छे से समझेंगे। तो अब हम समझ लेते हैं कि आयोनाइज क्या होता है। दोस्तों, जब किसी भी कंडक्टर में से करंट फ्लो हो रही है तो उसके आसपास की हवा में जब करंट फ्लो होने लग जाए या फिर आसपास की हवा जैसे चार्ज हो जाए तो उसे हम हवा का आयोनाइज होना कहते हैं। दोस्तों, हर इंसुलेटर की एक डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है। अगर हम उसकी स्ट्रेंथ को ज़्यादा वोल्टेज देते हैं तो उस इंसुलेटर में से भी करंट फ्लो होने लग जाता है। जैसे कि हवा की डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ 30 किलोवोल्ट बाई सेंटीमीटर होता है, यानी कि अगर हम किसी भी लाइन में दोस्तों अगर हम 30 केवी सप्लाई भेजते हैं तो उस वायर के आसपास 1 सेंटीमीटर की एरिया में करंट फ्लो होने लगता है। अगर हम वायर में 30 केवी सप्लाई भेजते हैं तो 1 सेंटीमीटर के अगर दूर पर भी हमारा हाथ है तो हमें करंट लग सकता है। जैसे जैसे ही हम वोल्टेज को बढ़ाते हैं तो हवा में करंट फ्लो होने का एरिया भी बढ़ने लगता है। सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों, क्रिटिकल वोल्टेज वह वोल्टेज होता है जिससे ज़्यादा वोल्टेज देने पर एयर ब्रेक डाउन हो जाता है। एयर ब्रेक डाउन का मतलब होता है कि हवा में ब्रेक हो जाती है, मतलब कि हवा में कुछ मात्रा में करंट फ्लो हो जाता है। एयर ब्रेक डाउन के कारण ही ट्रांसमिशन लाइन में हमिंग की आवाज आती है दोस्तों। तो अगर दोस्तों आपसे कोई पूछे तो आप उसका सिंपल सा जवाब दे सकते हैं कि ट्रांसमिशन लाइन में हमिंग साउंड की आवाज कोरोना इफेक्ट के कारण ही आती है। तो दोस्तों, आप लोग बहुत लोग कंफ्यूज में हो गए होंगे कि आखिर में कोरोना इफेक्ट के कारण ही साउंड की आवाज क्यों आती है। तो आप कह सकते हैं कि हमारी हवा शुद्ध इंसुलेटर नहीं होती है, इसका एक डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होता है। डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ का मतलब है कि हवा कितना वोल्टेज सहन कर सकती है, कितने वोल्टेज तक हवा नॉर्मल रहेगी और उसमें से करंट फ्लो नहीं होगा, यानी इंसुलेटर की तरह काम करेगी। इस मैक्सिमम वोल्टेज जहां तक हवा नॉर्मल है दोस्तों, इसे हम क्रिटिकल वोल्टेज कहते हैं। अगर हम इस हवा में क्रिटिकल वोल्टेज से ज़्यादा वोल्टेज कनेक्ट कर देते हैं तो जो 30 केवीए 22 सेंटीमीटर होता है, तो ऐसा करने पर एयर ब्रेक डाउन हो जाता है और उस एयर में ब्रेकडाउन से ही हमें हमारे ट्रांसमिशन लाइन में साउंड सुनाई देने लगता है। इसके साथ ही कंडक्टर में कंपन उत्पन्न हो जाता है और कंडक्टर के आसपास बैगनी रंग की लाइट देखने को मिल जाती है। दोस्तों, बैगनी लाइट हमेशा नहीं दिखाई देती है, यह तभी दिखाई देती है जब कोरोना इफेक्ट ज़्यादा हो या फिर बारिश का मौसम हो। तो हमें उम्मीद है दोस्तों कि आज की इस वीडियो में आपको कोरोना इफेक्ट और ट्रांसमिशन लाइन में हमिंग साउंड की आवाज़ क्यों आती है, इनसे जुड़े सारे सवालों के जवाब मिल गए होंगे। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।